I hope my screen is visible to you. Could you confirm? Is this screen visible to you? Yes, ma'am. Okay, thank you. So I'll start with a question. There's a very typical question that we have been playing for like since we were kids. Can you answer this question? Who came first, the chicken or the egg? Anyone can help me with this answer? Who came first, the chicken or the egg? किसी को पता है इस बात का जवाब? चिकन लग रहा है? It's a paradox. It's a paradox. क्योंकि अगर हम बोलते हैं कि चिकन आया तो फिर हम ये कहते हैं वो तो एग से ही आ सकता है, और अगर हम एग बोलते हैं तो उसको पहले चिकन से हैन बनना पड़ेगा तभी वो एग बन सकते हैं. सो इट्स अ पैराडॉक्स. ओके ओके, नाउ लेट मी आस्क यू, लेट मी हेल्प यू डिजाइन अ लैंग्वेज. लेट मी हेल्प यू डिजाइन अ टेबल एंड लेट से we will write words that are long. There are some words whose origin is French and some words that are heterological. I am writing heterological. Anyone knows what does heterological mean? किसी को पता है इंग्लिश में एक वर्ड होता है हेट्रोलॉजिकल, उसका क्या मतलब होता है? यू गूगल इट अप इफ यू डोंट नो एंड आंसर मी. Anyone, what is heterological? Okay. Ma'am, according to Google, being a word that does not possess the characteristic it describes. Great. For example, long is long heterological. It means long is saying that some words that are long in length. Okay. So is long itself long in length? Is long word long in length? मतलब number of characters अगर count करो तो. No. So long is not long. I put a zero here. Long का original English है और French नहीं है तो I put a zero here. And does it possess the characteristic it defines? Long defines a characteristic of being long, but it is not long. So it is not heterological also. Does not है, does है. Does not possess. Does not. तो one करेंगे फिर. Sorry. So because it does not possess the characteristic of being long, so it is heterological. कि जो वो बोल रहा है वो खुद ऐसा नहीं है. Now let me take a word. Let's call the word French. Okay, so French, is French a long word? No, French की length भी 5 है. Let's assume कि हम 5 के beyond वाले words को long कहेंगे, तो वो 0 नहीं है. क्या French का origin French है? I guess नहीं. नहीं, English word है. So 0.
तो इसका मतलब वो हेटरोलॉजिकल है क्योंकि वो खुद फ्रेंच वर्ड नहीं है, वो फ्रेंच बोल रहे हैं, बात कर रहे हैं, बट वो खुद ही वो मीनिंग पोजेस नहीं करता। तो इसको मैं क्या बोलूंगी, इट इज अ हेटरोलॉजिकल वर्ड। दिस इज जस्ट एन एग्जांपल, यू डोंट हैव टू लर्न इट, आई एम बिल्डिंग अ बेस फॉर माय अपकमिंग टॉपिक। ओके, नाउ लेट्स टॉक अबाउट हेटरोलॉजिकल, द वर्ड इटसेल्फ, हेटरोलॉजिकल। Is it a long word, heterological? Length इसकी बहुत ज़्यादा है ना? Yes. Heterological का origin भी French नहीं है, वो English है. And so this is also right. But now tell me, is it this heterological word heterological? Now tell me the answer. Heterological means it does not possess the property that it says. Long, long नहीं था इसलिए हमने यहाँ बंद कर दिया। French का origin खुद French नहीं था इसलिए बंद कर दिया। क्या heterological heterological है या नहीं है? That means कि heterological कह रहा है कि वो word जो खुद का मीनिंग होल्ड ना करे, वो सेट जो खुद का मीनिंग होल्ड ना करे, और तो क्या वो ऐसा हेट्रोलॉजिकल वो सेट बनता है जो खुद का मीनिंग होल्ड ना करे? अगर वो ऐसा सेट बनता है कि मतलब ये अपना खुद का मीनिंग ना होल्ड करे तो उसकी डेफिनेशन ही फॉल्स हो जाती है। बट अगर मैं कहूं कि ये खुद का मीनिंग होल्ड करता है तो इसका मतलब कि ये इस वाले सेट में नहीं आना चाहिए। इफ आई पुट हेट्रोलॉजिकल इन द सेट ऑफ हेट्रोलॉजिकल वर्ड्स, देन इट मींस दैट इट मींस समथिंग एंड वही मीनिंग अप्लाई हो रहा है, तो वो हेट्रोलॉजिकल वर्ड है ही नहीं, वो फॉल्स हो गई डेफिनेशन। बट अगर मैं इसको इस सेट में डाल दूं तो वो डेफिनेशन के हिसाब से अग्री कर रहा है। बट हेट्रोलॉजिकल क्या था, हेट्रोलॉजिकल ये था कि वो होल्ड ना करे वो मीनिंग। सो हियर यू हैव अ पैराडॉक्स, यू कैन नॉट डिसाइड व्हाट कैन व्हाट विल कम हियर, हियर यू हैव अ पैराडॉक्स। समझ रहे हो? एक और एग्जांपल लेते हैं, लेट्स टेक अ सेट ऑफ लैंग्वेजेस। Okay, let's take sets of sets. Let's take an empty set that contains no sets. Can you describe a set that contains no sets? A set that contains no sets. Anyone can think about it? A set that contains no sets. Is it empty? Is it a set or is it not a set? Can you decide that? Now I want you to think out aloud. Even if you are wrong, please think out aloud. Okay, by definition, what is a set? Anyone? What is a set? Sorry. It is a collection of distinct elements. Okay, thank you so much. Now I will ask you, I want to define a set that contains
all the sets that are empty. All sets empty. Collection of all empty sets. So there will be some sets that have phi in between. But what can you say about this set? Is itself, can we say that it is itself an empty set? It does not contain any set. ऐसा तो नहीं हो पाएगा. तो क्या ये set but बाकी लेकिन इन सब के elements phi हैं. आप ये notice करो इन सब sets के element phi हैं. तो ये खुद एक empty set बन रहा है. But क्या मैं इस set को इस set में डाल सकती हूँ? All elements of sets that are empty sets, वो मैं डाल रही हूँ. तो पहले सेट का मैंने phi डाल दिया, दूसरे सेट का मैंने phi डाल दिया. मैंने हमें पता है कि यूनिक एलिमेंट्स है तो इसमें phi आएगा. ओके अब इसमें भी phi आ गया. अब मैं इस सेट को वापस इसमें डाल सकती हूँ. phi बेसिकली ब्रेसेस नहीं होगा. phi मीन्स एम्प्टी. सो इन इफेक्ट दिस इज ऑल्सो एम्प्टी, दिस इज ऑल्सो phi. But can I put it inside? Again, there is a paradox. I cannot decide this, whether to put this or not to put this. So this is the basic idea about the next topic. And like the thing I did was, this thing is known as diagonalization. कि हम एक matrix बनाते हैं और हम check करते हैं कि वो language क्या वो language जो describe कर रही है वो खुद का part है या नहीं है. कुछ cases में होगा और हो सकता है कि कुछ केसेस में ना हो. सो फॉर एग्जाम्पल आई विल कम अप विद वर्ड्स दैट फॉर एग्जाम्पल इन केस ऑफ नेचुरल नंबर्स देर आर सम नेचुरल नंबर्स दैट आर नेचुरल इन नेचर एंड सम ऑफ देम आर नॉट देर आर सम नंबर्स दैट आर नॉट नेचुरल इन नेचर. तो हम ये डायगनल जब बनाते हैं तो डायगनल पे जहां पे वो प्रॉपर्टी होल्ड नहीं हो रही है वो जीरो कर देते हैं और जहां वो प्रॉपर्टी वन होल्ड कर रही है वहां वन कर देते हैं. आई वी विल मेक इट मोर क्लियर एज वी डिस्कस. एंड अभिनव यू आर वेरी लेट. Anyways, coming back to this, so we will be talking about the paradox and how it will help you decide whether a language is decidable, whether a problem is solvable or not. So we will have to prove the undecidability of many problems, that some problems are not decidable. What does undecidable means? किसी को याद है undecidable क्या होता था? Okay, what is acceptable? What is acceptance? Acceptance, undecidability और halting. ये तीन terms हमने पढ़ी हैं. क्या फर्क है तीनों में? क्या same है? कोई फर्क है? और है तो क्या है? मैम एक्सेप्टेंस में मतलब कोई भी वर्ड हमारा है मतलब एक्सेप्ट हो गया है और हॉल्टिंग में नो मतलब उसके बाद कोई भी एक्शन नहीं होगा अगर मतलब हॉल्ट करेंगे. और अनडिसाइबिलिटी में वो लूप करता रहेगा मतलब हम डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि वो एक्सेप्ट हो रहा है या फिर रिजेक्ट. ओके थैंक यू. पार्शियली करेक्ट योर कंसेप्ट इज फाइन बट डेफिनेशन ये है कि एक्सेप्ट का मतलब ये है कि लैंग्वेज है उसके लिए आपने कोई मशीन पे एक इनपुट रन किया. आई एम नॉट स्पेसिफाइंग द मशीन राइट नाउ बट इट कुड बी FA, इट कुड बी DF, सॉरी इट कुड बी PDA और इट कुड बी अ ट्यूरिंग मशीन ऑल्सो. सो acceptance means that when your machine or your mathematical model it lands up in the accept state. यहाँ पे आप रिजेक्शन की या लूप फॉर एवर की बात ही नहीं कर रहे हो. बस इतना बोल रहे हो कि अगर लैंग्वेज का पार्ट है वो वर्ड तो वो एक्सेप्ट होगा. मशीन ऐसी बनाई है.
हॉल मतलब ये है कि वर्ड लैंग्वेज का पार्ट है या नहीं है. हॉल्टिंग है कि अगर पार्ट है तो आप हॉल्ट करोगे एक्सेप्ट स्टेट में, और अगर पार्ट नहीं है तो हॉल्ट करोगे रिजेक्ट स्टेट में. तो आप ये देखो यहाँ पे हम डिसाइड कर रहे हैं, वी आर डिसाइडिंग whether the word is a part of the language or not and by halting in the except state. उसके बाद तीसरी चीज ये है जो undecidability की बात करी कि halt हो रहा है तो ठीक है except में, लेकिन अगर मान लो language का part नहीं है तो ऐसी situation होगी कि वो machine में forever loop करता रहे, but we will never be able to decide when to stop. We will never be able to decide when to stop. अगर हम अब stop कर देते हैं और हमारे next transition पे वो halt कर जाता. So basically loop forever जो हम बोलते हैं, loop forever का मतलब ये है that we will not be able to decide when to stop. So that is undecidability. So now we have to prove that undecidability of many problems, whether a TM accept the code for itself as a input. ये इंपॉर्टेंट चीज है. जो ट्यूरिंग मशीन आपने बनाई है उस ट्यूरिंग मशीन पे खुद उस ट्यूरिंग मशीन को पास करके देखो द कोड फॉर ट्यूरिंग मशीन. सो एंड डज अ ट्यूरिंग मशीन एक्सेप्ट अ सर्टेन इनपुट W. सो द क्वेश्चन नाउ फॉर अस इज दैट वेदर अ ट्यूरिंग मशीन एक्सेप्ट्स द इनपुट W and whether if I आपने अभी एक प्रोग्राम लिखा था ट्यूरिंग मशीन का, अगर आपको याद हो हमने ट्यूरिंग मशीन के बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस और प्रोग्राम्स लिखे थे रैंडम एक्सेस ट्यूरिंग मशीन में, जिसको हमने फिर फाइनली स्टैंडर्ड ट्यूरिंग मशीन में भी कन्वर्ट किया था, बट देर इज सम कोड सम एनकोडिंग फॉर दैट. सो इफ आई एनकोड इट इन द इन सम इन वर्ड फॉर्मैट, इस फॉर्मैट में एनकोड करूं और ट्यूरिंग मशीन को, जिस ट्यूरिंग मशीन की बात कर रही हूँ उस ट्यूरिंग मशीन को उसकी खुद की एनकोडिंग पास कर दूं, तो क्या वो हॉल्ट करेगी या नहीं करेगी, ये हमें देखना है. और ये प्रॉब्लम अनडिसाइडेबल है, हम पहले ही बता रहे हैं कि ये प्रॉब्लम अनडिसाइडेबल है, बट क्यों है और कैसे हम प्रूव करेंगे. एंड हर शुक्रिया. ओके, सो ऑल द नॉन ट्रिवियल, ट्रिवियल इज सिंपली दैट कैन बी सॉल्व बाय एफए और अ पीडीए, दैट आर ट्रिवियल प्रॉब्लम्स. सो नॉन ट्रिवियल प्रॉब्लम्स अबाउट द लैंग्वेज एक्सेप्टेड बाय अ ट्यूरिंग मशीन आर अनडिसाइडेबल. इससे पहले हम ये याद रख लें कि एल्गोरिथम वो प्रोसीजर है जो हमेशा हॉल्ट करता है. तो जब आप इंसर्शन सॉर्ट की बात कर रहे हो तो उसको आप ट्यूरिंग मशीन पर पास ऑन करोगे टू सॉर्ट सम नंबर्स, इट विल ऑलवेज हॉल्ट. बाइनरी हीप बनाओगे, इट विल ऑलवेज हॉल्ट. कोई ग्रीडी जिक्स्ट्रा एल्गोरिथम प्रिम्स एंड क्रुस्कल रन करोगे, इट विल ऑलवेज हॉल्ट. अगर आप डेटा स्ट्रक्चर्स का कोई कोड कर रहे हो टू इंसर्ट एन एलिमेंट इन टू अ लिस्ट, दैट इज ऑल्सो एन एल्गोरिथम, इट विल ऑलवेज हॉल्ट. ऑपरेटिंग सिस्टम में जब आप क्या कहते हैं फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व लगा रहे हो, then we don't know what is going to happen. It will always halt for all the situations. So then there's these problems become non-trivial. So we have to tell whether these problems are decidable or undecidable. But anything, any program that you write is basically a sequence of instructions or steps, एक ordered set of steps है. और अगर वो halt कर जाता है तो वो algorithm कहलाता है. जो चीज हॉल्ट नहीं करती उसको हम अनडिसाइडेबल कहते हैं, क्योंकि हमें पता नहीं है कि उसका क्या होने वाला है. अभी हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था कि L इज रिकर्सिवली इन्यूमरेबल इफ L इज इक्वल टू LM फॉर सम TMM, मतलब वर्ड लैंग्वेज का पार्ट है तो ट्यूरिंग मशीन उसको एक्सेप्ट करेगी, बट वर्ड लैंग्वेज का पार्ट नहीं है तो मुझे नहीं पता चल रहा कि वो क्या करेगा, लूप करेगा, कहीं रुकेगा कि नहीं रुकेगा. लेकिन एल रिकर्सिव तब है व्हेन इट विल ऑलवेज हॉल्ट.
तो हमने एक लैंग्वेज हायरार्की पढ़ी थी जहाँ पे हमने पहले रेगुलर लैंग्वेजेस की बात करी थी, फिर हमने सीएलजीज की बात करी थी, फिर बीच में कुछ लैंग्वेजेस थी जिनकी हमने अभी बात नहीं करी, बट उसके बाद हमने बात करी थी रिकर्सिव की. रिकर्सिव विल ऑलवेज हॉल्ट. एंड उसके बाद जो आउटर पे थे वो थे रिकर्सिवली एन्यूमरेबल, दैट दे विल हॉल्ट ऑन एक्सेप्ट, बट वी डोंट नो व्हाट विल हैपन इफ दे डोंट एक्सेप्ट अ वर्ड. सो वी वॉन्ट टू प्रूव अ लैंग्वेज दैट इज अनडिसाइडेबल फॉर पेयर्स M, W, where M is the Turing machine, W is the string. तो ये string जब M पे run करते हैं तो क्या M halt करेगा या नहीं halt करेगा, ये हम undecidability बताना चाहते हैं. And M accepts input W. अब देखो ये W कुछ भी हो सकता है, which is the Turing machine itself. This W could be any word with even the Turing machine itself. So if this problem is undecidable, then child, अगर आपने 0-1 पे प्रूव कर दिया तो कोई भी जेनेरिक अल्फाबेट ले लो, कोई भी जेनेरिक और 0-1 की जगह कुछ और इनपुट कर दोगे, क्या था वो सब्स्टिट्यूशन कर दोगे, तो भी प्रॉब्लम अनडिसाइडेबल रहेगी. 0-1 या ए बी के लिए अगर प्रूव कर रहे हो तो अगर 0 की जगह मैं कोई सी एफ जी डाल दूं और 1 की जगह कोई रेगुलर लैंग्वेज डाल दूं तो दिस इज गोइंग टू होल्ड. सो वी विल बी सिंपली प्रूविंग इट फॉर जीरोस एंड वंस, दैट इज द गोल. तो सबसे पहले ये हम प्रॉब्लम सॉल्व कैसे करेंगे, द स्टेप्स टू अचीव इज टू हाउ टू कोड और एनकोड द ट्यूरिंग मशीन इनटू अ बाइनरी स्ट्रिंग. कैन एनीवन टेल मी हाउ कैन यू एनकोड अ ट्यूरिंग मशीन इनटू अ बाइनरी स्ट्रिंग, कुछ कोई बता सकता है कैसे करेंगे? ट्यूरिंग मशीन में क्या क्या होता है? सेट ऑफ स्टेट्स होती हैं Q1, Q2, Q3. फिर आपका अल्फाबेट होता है, लेट्स से वो अल्फाबेट सिर्फ 0 और 1 है इस टाइम पे. फिर आपके स्टैक सिंबल्स होते हैं, लेट्स से वो 0, 1 और ब्लैंक ही है, सॉरी टेप सिंबल्स होते हैं वो 0, 1 और ब्लैंक ही है. फिर ट्रांजिशन होते हैं विच इज ऑन रीडिंग ऑन इन Q1, ऑन रीडिंग 0 मूव लेफ्ट और मूव राइट, तो दो डायरेक्शन भी आ जाती है. और set of all states hoti hai, let me call that Q final. So how are you going to encode? Can you think of a way? Okay, just keep thinking how you're going to encode it, kyunki as again I've been repeating, पहले एग्जाम्स में इतना ज्यादा नहीं पूछा गया है एनकोडिंग द ट्यूरिंग मशीन इनटू अ बाइनरी स्ट्रिंग, बट डू एक्सपेक्ट कि इस बार एग्जाम में आ सकता है क्योंकि यू आर टेकिंग एन ओबी. सो दिस इज समथिंग दैट इज नॉट वर्बेटिम, ऐसे कहीं पे लिखा हुआ नहीं होगा, सोल्यूशन नहीं मिलेगा, तो ये प्लीज जरूर समझ लेना और प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है? सो फर्स्ट थिंग इज द फर्स्ट स्टेप इज टू एनकोड, दैट वी विल डिस्कस जस्ट नाउ. देन यू विल कंसिडर एनी बाइनरी स्ट्रिंग एज द स्ट्रिंग ऑफ अ टीएम, मतलब कोई भी स्ट्रिंग आए 0 1 1 0 0 1 1 1 0 1, इसको हम हमेशा मानेंगे कि ये जो W फॉर्म हो रहा है ये टीएम का ही कोड है, ये हम मान के चलेंगे. अब टीएम जो है एक तो सही तरीके से एनकोड करियो कि जो तो आपने प्रोसीजर में भी रिफाइन करी है तो वो तो पास करने शुरू कर दोगे, लेकिन कुछ मान लो कि ये उस प्रोली हॉल्ट विद नो मूव इफ द वर्ड इज नॉट नॉट हाउ you would encode a TM. If it is not a well-formed string as a TM, then machine will not do anything. It will immediately halt. Then we will set up a diagonalization language consisting of all strings W such that Turing machine represented by W does not accept the input W. अब जो मैंने diagonalization language की बात करी थी, हम वो वाली language set up करेंगे कि मतलब मान लो एक मशीन 1 है तो क्या वो मशीन 1 M1 को एक्सेप्ट करती है,
वो मशीन टू को एक्सेप्ट करती है, मशीन थ्री को एक्सेप्ट करती है, सो ऑन एंड सो फोर्थ. सिमिलरली मशीन टू है तो क्या वो M1 को एक्सेप्ट करती है, M2 को करती है, तो इनफाइनाइटली मैनी मशीन्स होंगी आपके पास. तो उसके लिए एक डायगनलाइजेशन मैट्रिक्स सॉल्व करेंगे और फिर देखेंगे कि क्या इस डायगनल पे, मतलब क्या हर मशीन अपने आप को एक्सेप्ट कर पा रही है या नहीं कर पा रही है, इज दिस प्रॉब्लम सॉल्वेबल. सो देर आर वेदर a language that is not recursively enumerable, so there are steps to achieve it. So you have to code the Turing machine into the binary string. One thing, जो Turing machine आप pass करना चाहते हो उसको binary में बना लो. कोई भी binary string आ रहा है, whether it is a representation of a Turing machine or not, we will consider it as a TM string. But if it is not well formed as the Turing machine string, then we do not move. The machine will not work on it and it will halt. Then we will set up the diagonalization language to see what happens, whether the language is decidable or not decidable. So something of this sort. Word hai. TM is represented by word W. मतलब अगर मशीन MW है तो उसकी रिप्रेजेंटेशन आपने W दी और उसको उस वर्ड को खुद ही मशीन को पास कर दिया. तो this word belongs to the diagonalization language. इसका मतलब ये था कि M1 है, M1 कोई एनकोडिंग लिखी और वो पास कर दी. उसके बाद M2 के एनकोडिंग लिखी, वो M1 को पास कर दी. मतलब एक एल्गोरिथम दूसरे को पास कर रहे हो, ऐसा समझ लो, ऐसा कुछ समझ लो. सिमिलरली M2 है, उसको M1 पास किया, उसको M2 खुद पास किया, ये लिख रहा है ये. सो TM रिप्रेजेंटेड बाय द W, इट विल, दिस इज द डायगनलाइजेशन लैंग्वेज दैट वी आर गोइंग टू डिफाइन. That is, this W should belong to LD and it will not be accepted. It will not be accepted. हमने ये नहीं बोला it will be rejected. Please इस बात का ध्यान रखना. हमने ये बोला है कि accept नहीं हो रही है. हमने rejection की बात नहीं करी, क्योंकि जैसे आप reject की बात करते हो तो वो reject होके halt हो जाता है. अभी हम ये बोल रहे हैं it is not accepted. But it may loop on forever or it may be rejected. We don't know. That's why it is undecidable. Okay, is this clear? If you are stuck in this, please let me know. Just give it a thought for 1 minute. Okay, I'm assuming that you have understood it. So then we will be talking about the properties of diagonalization language. It can be proved that there is no Turing machine that can accept LD. LD is what? For every possible Turing machine, passing the string to itself. Uski language banao. Wo words ya wo encodings likho jo Turing machine ko, ट्यूरिंग मशीन के एनकोडिंग लिखो और खुद को पास करो. तो देर इज नो लैंग्वेज दैट, देर इज नो ट्यूरिंग मशीन दैट कैन एक्सेप्ट LD डायगनलाइजेशन लैंग्वेज. वी हैव टू शो दैट नो ट्यूरिंग मशीन, शोइंग दैट नो ट्यूरिंग मशीन कैन एक्सेप्ट अ लैंग्वेज इज स्ट्रॉन्गर देन शोइंग दैट इट इज अनडिसाइडेबल. अगर आपने ये प्रूव कर दिया कि कोई भी ट्यूरिंग मशीन एक्सेप्ट नहीं करती, वो ज्यादा स्ट्रॉन्ग है ये प्रूव करने से कि ये प्रॉब्लम अनडिसाइडेबल है. बिकॉज यू आर टेलिंग दैट देयर इज नो एल्गोरिथम फॉर व्हिच दिस डायगनलाइजेशन लैंग्वेज विल हॉल्ट. सो देयर इज नो एल्गोरिथम. सो वी विल नॉट टॉक अबाउट दिस बिकॉज वी डोंट हैव अ कॉन्टेक्स्ट ऑफ दिस.
Now, how to enumerate the binary numbers? I would like you to take out your pen and paper. I'm giving you 1 minute. Please take out your pen and paper so that we can work through this. I'm assuming ki you are noting this down. W is the binary string. Matlab agar ek binary string hai, to jo 1W hai, wo bata raha hai ki wo uske encoding hai. Matlab wo ith string hai. For example, अगर मैं बोलूं एप्साइलन, तो एप्साइलन मतलब एम्प्टी एलिमेंट को पहला मानोगे, तो अगर इस एप्साइलन की कोई एनकोडिंग नहीं है तो ये फर्स्ट स्ट्रिंग है. उसके बाद अगर जीरो एक बाइनरी स्ट्रिंग है तो 1 0, मतलब दिस इज फर्स्ट स्ट्रिंग, दिस इज सेकंड स्ट्रिंग. 1 एक बाइनरी स्ट्रिंग है तो 1 1, विच मेक्स इट अ थर्ड स्ट्रिंग. देन इफ 1 0 is a binary string, then you will write 1 1. I think 1 0 is na 1 1 0, which is what? बीच में कुछ miss तो नहीं किया मैंने? Let me see if I have missed. This should come. Okay, sorry, I made a mistake over here. I missed 2 elements. Okay, so if you have a binary string like this 0 0, then it is a fourth binary string. If you have a binary string 0 1, you append, you prefix a word 1 to it, and it becomes a fifth element of the set. So आप अभी बाइनरी स्ट्रिंग्स की एनकोडिंग कर रहे हो, तो फर्स्ट बाइनरी स्ट्रिंग इज एप्सिलॉन, जो कि उसकी, तो आप ऐसे बना रहे हो मैपिंग कि जो लैंग्वेज बन रही है आप उसमें ऑर्डरिंग ऐसे लिखोगे एलिमेंट्स एप्सिलॉन, देन यू विल राइट 0, देन यू विल राइट 1, देन यू विल राइट 1 0, 1 1, सो ऑन एंड सो फोर्थ. Okay, so this is first element, second element, third element, और वो हमें कैसे पता चला? हमने 1 append कर दिया उसके binary representation को. So you will always get the string in lexicographical order. पहले length, shortest length, followed by 0 वाले पहले, followed by 1 वाले उसके बाद. Okay, so lexicographical order में आपको मिलेंगे. So we want to define the ithmi. Ith Turing machine define करनी है after encoding its tuple. तो आपकी जो states हैं वो है q1, q2, let's say qr. Let me say that q1 is my starting state and q2 is my halting state, accepting state, which is yes. So yes is my halting state. ठीक है. So Q2 is the only accepting state. The tape symbols that we are talking about are 0, 1 and the blank symbol. जो हमने ये वाला blank पढ़ा था, तो उसको वो B बता रहा है. ठीक है. And the directions are D1 and D2. तो इन सब की encoding होने वाली है. We are going to encode each one of them. कैसे? ये तो W I's के थे. अगर आपकी state transition है QI, XJ goes to QK, puts on tape पे XJ पड़ा है, तो उस पे XL लिखो. It could be the same thing. And कौन सी direction में move करो? तो this transition of IJKLM is represented or coded as this. You will always code it as
जीरो रेज टू आई, मतलब अगर यहाँ पे वन था तो इट विल ऑलवेज बी जीरो, अगर वहां पे टू था तो ये जीरो जीरो बन जाएगा. तो जीरो रेज टू आई फॉलोड बाय वन, मतलब ये सेपरेटर का काम कर रहा है, दिस इज द सेपरेटर. एंड फिर आपकी आपने जो रीड किया उसकी रिप्रेजेंटेशन, फिर सेपरेटर, फिर कौन सी स्टेट में जाओगे उसकी रिप्रेजेंटेशन विल ऑलवेज बी इन टर्म्स ऑफ जीरोस, क्योंकि लिमिटेड सिंबल्स हैं तो आप आराम से कर पाओगे. देन अगेन सेपरेटर, देन टेप पे क्या लिखना है उसकी रिप्रेजेंटेशन, सेपरेटर एंड देन डायरेक्शन की सेपरेटर. सो आई जे के एल एंड एम आर ऑल एट लीस्ट वन, सो देर विल बी नो अकरेंस ऑफ टू और मोर कॉन्जेक्यूटिव वंस इन द कोड. तो अगर आपने इसका कोड बनाया, अब आपने ये एक कॉन्फ़िगरेशन बना ली, दिस इज हाउ यू हैव कॉन्फ़िगर्ड द ट्रांजिशन, ट्रांजिशन की एनकोडिंग है. तो अगर आपको कंप्लीट वो लिखना है तो पहला ट्रांजिशन फॉलोड बाय डबल वन, दीज आर सेपरेटर्स फॉर बिटवीन दिस कॉन्फ़िगरेशन की. ओके, आपकी कॉन्फ़िगरेशन कैसे होती है, सी वन गोज टू सी टू, देन इट गोज टू सी थ्री, ऐसे कॉन्फ़िगरेशन होती थी. तो सी वन सी टू इस फॉर्म में लिखे जाएंगे, जीरो आई से ये वाली फॉर्म में. अब ये पूरा का पूरा सीक्वेंस अगर आपको एनकोड करना है सी एन तक, तो इंटरनली आपने उसको सिंगल वन से सेपरेट किया है, हर सी के अंदर जो आपने स्ट्रिंग सेपरेट करे हैं. बट अब अगर आपने, क्योंकि आपका एक स्ट्रिंग आना है ना ट्यूरिंग मशीन में जीरोज एंड वंस की फॉर्म में, तो जीरोज में सारे सी वन करे, दिस वर ऑफ दिस फॉर्म फ्रॉम स्टेट दिस ऑन रीडिंग दिस ऑन द टेप, यू मूव टू स्टेट दिस, पुट दिस ऑन द टेप एंड देन मूव इन दिस डायरेक्शन. सो यू हैव एनकोडेड इट लाइक दिस. बट आफ्टर दिस यू विल गो टू द नेक्स्ट स्टेप, तो दैट टू हैज टू बी एनकोडेड, वो भी आपने एनकोड कर लिया. बट इन दोनों को आपस में सेपरेट कैसे करोगे, डबल वन से. अब आप नोटिस करो इंटरनली ये सिंगल वन से सेपरेट हो रहा है और ये डबल वन से हो रहा है. Where each CI is the code for a transition. So the code for MW is the transitions that help you reach a halt state. Followed by, so this entire program you have written like this. This is your entire program. Followed by a triple one. After which you specify the input to be passed to this machine. मतलब ट्यूरिंग मशीन आपकी, आपने अभी तक वेल डिफाइंड एक ट्यूरिंग मशीन बनाई थी जिसमें आपने इंस्ट्रक्शंस वगैरह डाले थे और उसके बाद एक वर्ड पास कर देते थे टू सी वेदर इट वाज एक्सेप्टेड बाय द ट्यूरिंग मशीन और नॉट. नाउ यू हैव एनकोडेड ईच एंड एवरी सिंबल, देन यू हैव एनकोडेड ईच एंड एवरी ट्रांजिशन, देन यू हैव एनकोडेड द सेट ऑफ कॉन्फ़िगरेशंस दैट यील्ड समथिंग. यहां तक यील्ड है. तो इन, तो ट्यूरिंग कोड फॉर दिस ट्यूरिंग मशीन एम विच विच टू विच यू आर पासिंग द इनपुट डब्ल्यू बिकम्स दिस सेपरेटेड बाय अ ट्रिपल वन टू टेल कि ओके माय ट्यूरिंग मशीन कोड इज कंप्लीट, नाउ आई एम पासिंग द इनपुट. सो लेट्स सी हाउ. इन्होंने एक ट्यूरिंग मशीन दी है क्यू वन क्यू टू क्यू थ्री, एंड क्यू वन को वो शायद स्टार्ट स्टेट मांग रहा है. And 0 and 1 are your input alphabet sigma. These are your gamma, your tape alphabet. Delta is transitions. Q1 is your start state. And उसके बाद आपके पास halt state आपकी ये है, उस Q2. तो अब अगर आपको delta Q1 1 equals to Q3 0 R करना है, तो Q1 is 0 1. उसके बाद सेपरेटेड बाय वन, उसके बाद ये क्या था, क्योंकि ये सेकंड था, दिस इज आई जे के एल एम. अब वन की रिप्रेजेंटेशन क्या होती थी, एक था एप्साइलन जीरो वन. तो वन वॉज द फर्स्ट एलिमेंट वॉज रिप्रेजेंटेड एज द, एक सेकेंड पीछे हमने किया था ना, कम गया, शुड नॉट बी वन वन, दिस शुड बी अ जीरो.
ओके सॉरी हाँ सो इट इज जीरो फॉलोड बाय वन, उसके बाद हमने यहाँ पे आई जे के एल लिखा है विच इज जीरो रेस्ट टू जीरो टू पावर जे, यहाँ पे क्यू वन वन विच इज फर्स्ट ट्रांजिशन, नाउ दिस थिंग इज टू फॉलोड बाय अगेन अ सेपरेटर विच गोज विच टेक्स यू टू क्यू थ्री, क्यू थ्री का नेक्स्ट आ जाएगा आई जे के एल है तो वन टू थ्री एंड देन यू अगेन सेपरेट अ वन देन विच इज जीरो बिकॉज जीरो की रिप्रेजेंटेशन जीरो है और आप वर्ड्स को सिर्फ जीरोज में रिप्रेजेंट कर रहे हो, सो एप्साइलन का कोई रोल नहीं है, ये लेक्सिकोग्राफिकली ऐसे आप ऑर्डर कर रहे हो। तो उसके बाद क्यू थ्री वे वॉज है दिस इज क्यू वन सॉरी दिस इज क्यू वन देन इट इज वन गोज टू क्यू थ्री विच हैज टू बी दिस सेपरेटेड बाय अ वन देन जीरो की रिप्रेजेंटेशन वापस से वन है वन जीरो एंड फॉलोड बाय लेफ्ट डायरेक्शन। अब देखो एक है राइट और एक लेफ्ट, इन्होंने लेफ्ट और राइट क्या लिया हुआ है डी को कहा लिया है एल एस बी वन एंड आर एस बी टू, सो एल एस डी वन आर एस डी टू तो इसका मतलब ये जीरो रहेगा और ये जीरो जीरो रहेगा, ये ले रहा ना राइट सेपरेटेड बाय वन एंड जीरो जीरो है तो जीरो रेज टू टू, सो दिस इज योर फर्स्ट ट्रांजिशन। नाउ प्लीज जस्ट डू इट वंस अगेन फॉर योर सेल्फ, वेन यू आर सेइंग दैट यू हैव स्टेट्स यू विल से क्यू वन क्यू टू क्यू थ्री सो ऑन है ना, तो जीरो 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 क्यू नॉट तो नहीं है ना इसमें एंड राइट सो आप ऐसे लेबलिंग करोगे क्यू वन के एनकोडिंग जीरो है क्यू टू की जीरो जीरो है क्यू थ्री की जीरो जीरो है, अगर आपके इनपुट एलिमेंट सिर्फ जीरो एंड वन है तो दिस इज जीरो एंड दिस इज जीरो जीरो और एनकोडिंग मैं बता रही हूँ, और लेफ्ट और राइट डायरेक्शन है तो लेफ्ट पहले आ रहा है फिर राइट आ रहा है तो इसकी एनकोडिंग जीरो है और इसकी जीरो जीरो है। अब फॉरगेट दिस, इसकी हमने लिख ली है इस ऑर्डर में, अब आप जो है इसके लिखो Q1 ये वाले Q3 जीरो Q1 R पहले इसके लिखो प्लीज राइट दिस आई हैव ऑलरेडी रिटन फॉर यहाँ पे भी लिखा हुआ है इनफैक्ट ये वाली सेकंड भी दी हुई है बाकी बची हुई दो भी लिख लो फिर देखते हैं हमारे आउटपुट ठीक है कि नहीं, एक बार लिखोगे ना तो समझ आ जाएगा। This is here. The second one, I guess, is here. This one you write. Write for this and write for this. Please write.
Okay, have you done? Can anyone show me what you have done? Anyone? If you have tried, नहीं भी क्या try तो भी बता दो. मैम थर्ड वाले का किया है. किया है? एक बार शो करोगे? मैम अभी फोन नहीं है, मैं आप बोल देती हूँ, आप लिख लो. एक काम करो, यहाँ से वेरीफाई कर लो फिर, ठीक है? ये देखो, ये होना चाहिए थर्ड वाले का. यस मैम. और फोर्थ वाले का इसमें बी की एनकोडिंग समझ नहीं आ रही. बी और आर, बी और आर. देखो ये अल्फाबेट है ना, तो 0 0 0 0 0 0. ओके मैम, मतलब जे इसमें 3 होगा ना फोर्थ. ये देख, ये रहा. ठीक है, सो आई एम अज्यूमिंग दैट यू हैव गॉट दिस. सो Now what they have done is for every configuration. Yes, please. मैम आर और एल का कैसे है इसमें? देखो लेफ्ट ऐसे है, आप ऑर्डर लिखो. देखो हर चीज का लिखो, जैसे Q1, Q2, Q3 है, तो दिस इज 0 0 0 and 3 0. सो बेसिकली दिस इज 0 raised to 1, दिस इज 0 raised to 2, दिस इज 0 raised to 3. नाउ फॉर दिस, दिस इज 0, द एनकोडिंग इज 0. And for this, this is 00. For this, this is 00000000. Okay. And left and right is 0 00. Okay, ma'am. ठीक है. So अब आपने जब configuration लिख दी, तो देखो यहाँ पे first configuration आई और यहाँ finish हो गई. आप उसको सेपरेट करने के लिए अगली वाली से देखो, वो ऑर्डर वही है ना, हर वन के बाद हमने इंटरनली हमने डिकोडिंग बनाया, तो हमें ये पता है फर्स्ट विल बी द स्टेट, सेकंड विल बी व्हाट वी हैव रेड, देन थर्ड विल बी किस पे ट्रांजिशन करना है, क्या लिखना है और कौन सी डायरेक्शन में मूव करना है. तो हमें कुछ बताने की जरूरत ही नहीं है, बस ये ऑर्डरिंग. अगर इसमें और भी सिंबल्स होते ना, यहाँ पे Q4 Q5 होता, तो वो मैं इसलिए बता रही हूँ कि एग्जाम पर्सपेक्टिव से आपको आ जाए. अगर Q4 होता तो उसकी एनकोडिंग ये होती. अब हम मान लो, वैसे तो नहीं मेरे को लगता कि 2 आना चाहिए, भेजेंगे क्योंकि ये बाइनरी में एनकोडिंग कर रहे हैं, तो मुझे नहीं लगता कि 2 आना चाहिए. जस्ट इन केस आ भी रहा है, उन्होंने कोई और अल्फाबेट बनाया है, तो ये 000 हो जाएगा अगर 2 आ गया तो. सिमिलरली यहाँ स्टैक पे भी 0 और 1 ही आना चाहिए, क्योंकि हम बाइनरी एनकोडिंग ही कर रहे हैं. हमने पहले स्टार्टिंग में बात करी थी कि बाइनरी एनकोडिंग करेंगे और उसको उसके बाद किसी भी अल्फाबेट पे हम जनरलाइज कर सकते हैं. तो लॉजिकली सिर्फ ये होना चाहिए, डायरेक्शन भी 2 ही रहेंगी, लेफ्ट और राइट. अगर वहां स्टे करने वाले हो तो इट इज नॉट गोइंग टू से एनीथिंग. इफ इट इज से कि नो, हमें स्टे के लिए वहीं पे स्टे देयर के लिए करना है, तो एज्यूम दिस टू बी दिस. सो इफ इसके पार्ट आप कुछ भी कर रहे हो, अगर मैं एग्जाम में सॉल्व करने की बात करूंगी ना, अगर आपको क्वेश्चन में आता है कि ट्यूरिंग मशीन एनकोड कर दो, तो आप ये बोलो कि अज्यूमिंग Q1 टू बी 0. ये सारी चीजें ना कहानी लिख देना करने से पहले. अज्यूमिंग सिग्मा में जो 0 है वो 0, और फिर ये सारा लिख देना Q2 इज 00 एंड सो ऑन. V1 is 00. Then you will talk about कि okay, gamma is this. जी 00 है, ठीक है, समझ लेना. Similarly left and right के लिए ये, तो ये लिख देना एग्जाम में. एग्जाम में लिख दोगे तो आपके लिए सॉल्व करना भी आसान है और एग्जामिनर के लिए चेक करना भी आसान है, क्योंकि रैंडम लिखोगे ना तो फिर किसी को समझ नहीं आने वाला. तो इट्स ऑलवेज बेटर टू राइट हाउ यू कैन एनकोड द मशीन. देयर इज नथिंग इन दिस मशीन कि आप नहीं कर सकते. अब इन्होंने कुछ भी नहीं किया, पहली कॉन्फ़िगरेशन लिखी, फिर उसको 1-1 से सेपरेट करा, फिर दूसरी कॉन्फ़िगरेशन लिखी, फिर से 1-1 से सेपरेट करा, करते करते सारी लिखी 1-1 से सेपरेट करते गए, और वर्ड अभी कोई आया ही नहीं है. ठीक है, ये सारा, ये लास्ट आपकी कॉन्फ़िगरेशन है, अभी कोई वर्ड नहीं आया है. अगर कोई वर्ड आपका आया होता, ये ट्यूरिंग मशीन की कॉन्फ़िगरेशन है. अगर आपको बोले कि एम को 101 पास करना है,
तो आपने ये पूरा एम, ये आपका एम है, एम की एनकोडिंग है, और उसके बाद आपने जगह 101 पास करना है तो यहाँ पे आप लिखोगे 111 एंड देन 101 बस. तो दिस मीन्स दैट यू नो दिस ट्यूरिंग मशीन हैज स्टॉप्ड एंड नाउ यू आर गिविंग द इनपुट. देयर आर मेनी अदर पॉसिबल कोड्स, इन पर्टिकुलर द फोर ट्रांजिशन. अगेन हमने देखो यहाँ पे 0, 1, 2, 3 लिया है, बस वो ये बोल रहा है कि इसको आप अलग अलग तरीके से भी कर सकते थे. इसको आपने 0 मांगा, इसको 0, 0 माना, इसको 000 माना. आप इनको स्वैप कर दोगे आपस में तो एक नया कॉम्बिनेशन बन जाएगा. सिमिलरली इनको स्वैप कर दोगे तो नया कॉम्बिनेशन बन जाएगा, इनको करोगे तो नया. तो ही इज सेइंग दैट देयर आर अ लॉट ऑफ पॉसिबल codes for this machine depending on how you have encoded it, but I expect you that you maintain a standard that we have been following, kyunki exam mein confusion nahi hogi aap log. Theek hai, so this is how a Turing. Let me just introduce the diagonalization language and then I'll finish off your class. So aapne coding of TM likhi, it allows a concrete notion of MI, the IRTM machine, which is Turing machine M whose code is WI. तो ये जो है ना, ये आपकी आयत अगर Turing machine है तो उसका जो code है ये WI है. अगर अब मैं बोलूं कि इस Turing machine को Turing machine itself pass करना है तो आपने क्या करना है, 111 pass करके दोबारा से ये वाला code लिख देना है. तो वही वो कह रहा है, if W is not a valid code for a Turing machine, then this Turing machine will have one state and no transition, that is on an invalid code. Agar isme koi error hai ya aapne simply 101 pass kar diya, that is not a valid Turing machine. Abhi dekho, hum koi bhi input pass kara sakte the, but now our focus is on diagonalization language. To hamari diagonalization language pe jab focus hai to hum ye bol rahe hain ki Turing machine MI ko WI पास करना है, और ये WI कोई भी वर्ड नहीं है, ये एनकोडिंग है ट्यूरिंग मशीन की. तो अभी वी विल रिस्ट्रिक्ट आवरसेल्व्स टू इट बिकॉज दिस इज अ प्रॉब्लम वी आर गोइंग टू सॉल्व. सो दे सेइंग दैट हमने कोडिंग ले ली, एनकोडिंग ले ली है. अगर आपके पास इनवैलिड कोड आता है, अगर मैं जहाँ पे जैसे मैं बोल रही थी कि 101 पास करूंगी तो वो इनवैलिड कोड फॉर द ट्यूरिंग मशीन है, देन दिस मशीन विल ओनली हैव वन स्टेट, इट विल नॉट एक्सेप्ट दैट इनपुट, इट विल बी एन इनवैलिड कोड एंड इट विल हॉल्ट इमीडिएटली, अदरवाइज इट विल स्टार्ट प्रोसेसिंग. सो यू हैव अ लिस्ट ऑफ ट्यूरिंग मशीन इन सर्टेन ऑर्डर एंड देयर इज अ 1-to-1 मैपिंग बिटवीन TMs MI and WI. मतलब अब आपने उस मैपिंग को मेंटेन करने के लिए एक मैट्रिक्स बना देनी है. ऑब्वियसली ये इनफाइनाइट, मतलब बहुत लंबी मैट्रिक्स बनेगी, इनफाइनाइट बहुत लंबी मैट्रिक्स बनेगी. तो हम कॉलम वाइज रीड करना शुरू करेंगे, सॉरी ऐसे ऐसे रीड करेंगे, डायगनल वाइज रीड करना शुरू करेंगे, ऐसे ऐसे रीड करेंगे तो मतलब रीड ऑफ करना आसान हो जाएगा. और हमारा जो प्रॉब्लम पॉइंट है वो ये LD हम कंसिडर करना चाह रहे हैं, M2 M3. तो ये जो WIs हैं, नाउ दीज WIs आर ट्यूरिंग मशीन के कोड एंड नॉट एनी अदर इनपुट. वी आर पासिंग द ट्यूरिंग मशीन टू द ट्यूरिंग मशीन इटसेल्फ. यू कुड पास M2 के एनकोडिंग टू M1 M3 M4 आर एनीथिंग, बट वी हैव टू टॉक अबाउट व्हाट हैपेंस व्हेन वी पास M2 के एनकोडिंग बैक टू M2. So this is a diagonalization language. It is a set of strings WI such that WI is not in the language of MI. ये हमें प्रूव करना है कि ये एक not recursively enumerable language है. So ये आपकी diagonalization language बनती है, where ones represent that it is accepted and zeros represent it is not accepted. तो हम इस डायगनल का कॉम्प्लीमेंट ले लेंगे और हम उसके लिए प्रूव करेंगे कि इट इज नॉट बीइंग एक्सेप्टेड. वी विल कम टू दिस ऑन मंडे. टिल देन जस्ट रीड अबाउट दिस, रीड अबाउट डायगनलाइजेशन लैंग्वेज एंड आई विल कम बैक टू दिस ऑन मंडे. ओके, सो इन दिस टॉपिक वी हैव 9.1
some theorems are there, then you have 9.2 complete and 9.3 का 3.1 और 3.2 ही है. But it is going to take time. Probably by next week we should be able to finish this off. And I have not still got any doubts. So from next time onwards, whenever I finish the syllabus, then I will start giving you questions on my own. And I have given you a last assignment. I hope that you submit it on time so that I can complete my evaluation. Anyways, you can start leaving. Thank you, everyone. Okay, everyone, please leave. Ashwin, Harsh, Pooja, Vivek, please leave.